ये हमने पूरी आपकी स्पाइन एडजस्ट की है। हाँ। तो देखने कुछ ऐसा दर्द कम हुआ, पेन कम हुआ? हाँ, दर्द पेन कम हिला हुआ। जुला के देख। ये बताइए आपका नाम क्या है? गुलाम नबी सर। गुलाम नबी। अच्छा ये बताइए गुलाम नबी जी, आप कहाँ रहते हैं? J&K श्रीनगर। तो ये बताइए जैसे आप कश्मीर से क्या नाम है हमारी यूट्यूब देख के आए हैं? हाँ हाँ अच्छा यूट्यूब के आपने मतलब हमसे फुल भरोसा किया हमसे। हाँ। तो आपके C4 और C5 भी है। हाँ ठीक है, ये आपके पेन रहता होगा और आपके हाथ भी सुन रहते होंगे। हाँ। ऐसा है? नहीं, हाथ में नहीं है, हाथ में थोड़ा सोते सा भी सुन हो जाते हैं? हाँ हो जाते हैं। और जब आपको सोते हैं गर्दन ऐसे काफी रखने तकलीफ गर्दन रहती है। हाँ। फिर आपके ये इसके बाद में आपका ये हुआ है कमर का भी। कमर का हुआ है। हाँ ये वाला कमर का। तो देखिए क्या नाम है, थोड़ा सा मोबाइल पास में लेके आओ। देखिए इसमें दिखा रहे हैं तुम्हारे नी में भी दर्द आ गया है? नहीं, नी में दर्द नहीं। मगर आ सकता है। ये दिखा रहे हैं L45S1। L45S1 है। और इनकी ये भी दिखाओ, इधर दिखाओ, पास को दिखाओ थोड़ा उसमें C4 C5। ये डिस्क आपकी दबी हुई है। ये तकलीफ आ रही है आपको? ये आ रही है। ठीक है, ऐसे ही रखना, हल्का सा ऊपर सरक जाए, बस हल्का सा, बस। हाँ ऑपरेशन से पेशेंट फिर भी सही नहीं हो पाता, और हम विदाउट ऑपरेशन के। हाँ आपकी L45 भी उठा दो, C5 तो हम बस बस। ये हमने पूरी आपकी स्पाइन एडजस्ट की है। हाँ। तो देखने कुछ ऐसा दर्द कम हुआ, पेन कम हुआ? हाँ, दर्द पेन कम हिला हुआ। जुला के देख। हाँ, दर्द कम हुआ। अच्छा लगा कुछ? थोड़ा सा अच्छा थोड़ा सा ये ऐसे हाथ जो करे थे अपने हैंड ऐसा कर, देखिए ये देखिए पास को करिए। ये गैप देख रहे हैं आप क्या? हाँ देख पा रहे क्या? हाँ हाँ। हाँ अब इसे फिर ही छोड़ो, फिर ही छोड़ो। आप जम्मू कश्मीर में रहते हैं, तो जैसे जम्मू कश्मीर में आप हमारे उससे तो आए क्या नाम है यूट्यूब देख के? हाँ यूट्यूब। तो आपके नेक में पेन था C1 C5 हाँ और L45S1। L45। तो 2 दिन में ये बताइए आपको क्या कैसा महसूस हुआ? हाँ, बहुत फील हुआ, बहुत अच्छा फील हुआ, और बहुत अच्छा फील हुआ। तो ये बताइए आपके अब इस टाइम बैक में पेन है? नहीं, पेन में फर्क हो गया मुझे। पेन में बहुत अच्छा, बहुत फर्क। बॉडी का भी हल्की लगने लगी, बॉडी ये नेक वगैरह भी घूमने लगी। नेक में शोल्डर देखना उठा, शोल्डर भी सही है? वो तो सही है। मतलब ऑल वर्ड है जैसे इंडिया में या आपके कश्मीर में या श्रीनगर में, उन्हें क्या मैसेज देंगे आप? मैं यहाँ पे अलीगढ़ आ सकते हो, यहाँ पर ट्रीटमेंट चल रहा है इसका, यहाँ पे इलाज कर सकते हो। थोड़ा यहाँ पर अगर आप जब मैं 3 दिन यहाँ पर, अगर आप 4-5 दिन और हो गए यहाँ पर, फुल ऑल ओवर फिट हो जाएगा। हाँ, फिट हो जाएगा। हाँ वो। और ये बताइए जैसे मतलब क्या नाम है तुम्हारे, आप फ्लाइट से आई? हाँ, तो आपको मतलब हमारा या 2 या 3 दिन में ट्रीटमेंट लेने से आपको दिल खुश है नहीं? हाँ दिल खुश। 3 दिन में बहुत खुश था। 2-3 अगर वो रहता, मैं अगर इस टाइम पे 70% में फिट हूँ, मैं 100% फिट हूँ।